ओवर पॉपुलेशन. इंडिया इज हाईली पॉपुलेटेड कंट्री. वी ऑल नो दैट इन 4 to 5 years वी विल ओवरटेक चाइना एंड वी विल बिकम वन वन ऑफ द टॉप कंट्री दैट हैव मोर पॉपुलेशन. सो माई पॉइंट इज दैट द ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन इन इंडिया इज बियॉन्ड द ग्रोथ ऑफ इकोनॉमी एंड द ग्रॉस रिजल्ट. सो दैट्स वाई द प्रॉपर्टी वॉट वी से पॉवर्टी इन इंडिया इज मच मोर देन द ग्रोथ ऑफ इकोनॉमी एंड ग्रॉस रिजल्ट. गुड अभिजीत. From group A who want to oppose him, from group B who want to oppose him, first response I get from Aditya Prashant Mahadik. Aditya, you want to oppose him? Yes sir. Okay. सर, जैसे कि ग्रुप ए ने कहा, तो मैं कहना चाहता हूँ कि पहले जैसे पॉपुलेशन हमारे देश में बहुत ज़्यादा है, ये सच पॉइंट सच है, लेकिन गरीबी इसलिए कि उन्हें काम नहीं, इसलिए हमारा देश गरीब बनता जा रहा है. लेकिन अभी 15 अगस्त को नरेंद्र मोदी जी ने आत्मनिर्भर भारत की ओर एक कदम अहम कदम बढ़ा रहे. इसके अंतर्गत मीन्स अलग अलग योजना सरकार लाएगी और जो कुछ भी है वो सब हमारे इंडिया में बनेगा, हम ना कि चाइना से लेके आएंगे, सब कुछ हम इंडिया में बनाएंगे. इसके दौरान सब लोगों को काम भी मिलेगा और पॉवर्टी हमारे देश की कम हो जाएगी. गुड आदित्य. Next one, who want to oppose him from group A? Okay, Chandrasekhar. Where is he? Okay. Chandrasekhar, you have to raise your hand if you want to speak. Okay. Yes, sir. Sir, because of poverty, our country's GDP is also decreasing. GDP is also decreasing. Good. Okay, from group A. Akshay is more active. Akshay. Sir, as group A had said that GDP is going low, I don't think so. Because as per the scheme known as Rural Employment Generation Program, RGEP, which was launched in 1995, this conveys that the government is giving 25 lakh new jobs to the unemployed youth for 100 days, means 100 days they are getting jobs and they are getting well wages. So I don't think so. Due to this, the GDP is going low. I think it is going up. That's why the Make in India program, our PM had started. So done. From group A, who want to give answer? Who want to oppose? Okay, Abhijit request me already. Abhijit. Yes, Abhijit. Both have equal points. Abhijit. Total 8 points you both are got up to till now. Hello sir. Yes sir. Akshay said that GDP is more effective in poverty of India, so I appreciate him, but my point
is another point, that effect on health. Because of poverty, effect of health is bigger in India. First of all, we notice that poor peoples which don't get employment, which don't get opportunities, so they live in slum area. But we can see that slum area are dirty, so that various disease spread. We can take example as Dharavi. I can say that poor people needs a clean surrounding. So there should be a clean surrounding. They should get proper medical facilities. They should get enough food, adequate clothing and shelter. So my point is that Indian government should make out that maintain these things for every people. Yes, so every poor should get a proper and a well clean surrounding to live. This is my point, sir. Good, Abhijit. The score is 9 now for your team. Okay. Akshay, don't give any bribe to others, because that is my choice. Who are with the negative points, who are with the positive. Okay, Vaibhav, you are staying from so much time as a stoppage, but now you want to speak, you can. Hello. सर आवाज आ रही है? Yes, yes. You are audible to me. आपकी आवाज आ रही है. Yes, sir. The biggest effect of poverty is poor health. Sir, those who suffer from poverty do not have access to enough food, adequate clothing, medical facility, etc. Such individual and their family suffer from malnutrition. Okay, good. But he included malnutrition also. That is new point. No one used that word. Okay, Aditya. Did you speak Maldiv with your topic? Wait. I will not able to get your answers in the chat. You have to reply with your mouth, means from your microphone. Who want to oppose him? He gave new points, Maldiv. That's why I am considered as a plus point to him. Aditya Suryavanshi. Aditya. हाँ sir. अभी जो अभिजीत ने कहा कि वो surrounding clean नहीं होता, क्यों नहीं होता? क्योंकि उसका कारण भी वो poverty होते हैं. क्योंकि जगह पहले से ही गंदी थोड़ी ना होती है. क्योंकि अगर वो क्लीन रखेंगे तो भी वो सराउंडिंग क्लीन रहेगा. और क्लीनलीनेस के लिए अभी हर गली में डस्टबिन रहते हैं. अभी प्लास्टिक का भी वो यूज कम किया है, इसलिए जो सराउंडिंग क्लीन करना है उन्हें पावर्टी को ही करना पड़ेगा. क्योंकि इसमें गवर्नमेंट कर रही है, लेकिन ज्यादातर उनको ही करना पड़ेगा क्योंकि सराउंडिंग उनका है. गुड. You scored 1 marks. Your team's score is total 9, and group A score is total 10 because I gave them 2 chance. Who want to speak from group B? Another one.
अक्षय रेस फर्स्ट दैट्स व्हाई अक्षय विल बी अक्षय सर एज ग्रुप ए हैड सेड दैट दे आर नॉट गेटिंग हेल्थ फैसिलिटीज सो आई वांट टू मेक देम नो द थिंग दैट दे आर गेटिंग दे हेल्थ इंश्योरेंस फ्रॉम गवर्नमेंट बिटवीन 10 टू 15 लाख्स and they are also getting very free of cost or genetic medicines from government stores or government hospitals. Hello, sir. Is it considered as a positive point? Yes, sir. They are getting advantages. Okay. Okay. And he said that they are not getting proper health treatment, so it is wrong because they are getting health insurance, genetic medicines. In government hospitals, they are getting treatment in only 2 to 5 rupees. Good, and that good, is also good. Needed for a case private paper funding. Private sector needs more. Good debt one. Total 10 now. Rishikesh Shete, your group is B. Write your as a prefix with your name, group B. Because you are from group B. I am not able to see with your name as a prefix group name. Abhijit Ramesh Bansode from group A want to speak. But Abhijit Ramesh Bansode, only you are okay. Abhijit. Kya Abhijit ne hi aap logo ki group ki command leke rakhi hai? Aap logo ko bhi bolna hai? अदरवाइज आपकी स्कोर जीरो हो कम हो जाएगा ओके अभिजीत हेलो हेलो सर एज अक्षय सेड इट वाज राइट आई अप्रिशिएट हिम आल्सो बट माय पॉइंट इज अनदर अबाउट एजुकेशन रिलेटेड सर एवरी डे देयर इज रिकॉर्ड दैट फ्रॉम 100 स्कूल्स 23 स्कूल्स प्रोवाइड प्रॉपर एजुकेशन फ्रॉम क्लास 1 टू क्लास 10 And other schools, which are in, we can say, Khedegaon, Shala Astat. That education is the. Khedegaon, je Shala Astat, cities, je Shala Astat. Tapan compare kela, tar proper education kute milu shakta aplyala. Mag jasa Akshay manla, sorry, mi Marathit bolto hai. No issue. You can. Haan, jasa Akshay manla ki. त्यांना रेशनवर पण काही काही गव्हर्नमेंट स्कीम्स निघाल्यात मग एज्युकेशन रिलेटेड पण त्यांना गव्हर्नमेंट स्कीम्स निघाल्यात किंवा आपण हे पण म्हणू शकतो की तो एक पॉइंट बोलला की मिड डे मील आमच्या शाळेत सुद्धा यायचं ते पण एक गव्हर्नमेंट स्कीम आहे ते पण एक बराबर पॉइंट बोलला पण केवढ्या लोकांना हे मिड डे मील मिळतं हे मी विचारतो किंवा केवढ्या लोकांना ही फॅसिलिटी तो जो बोलतोय की मेडिकल फॅसिलिटी 2 ते 3 रुपयात आपल्या मेडिकल फॅसिलिटीज आपल्याला भेटतात पण केवढ्या लोकांना किंवा हा जो रेकॉर्ड आहे केवढ्या लोकांना ती मेडिकल फॅसिलिटीज भेटत गुड किंवा केवढी लोक मेडिकल फॅसिलिटीज ती घेतात हा महत्वाचा मुद्दा आहे की केवढी लोक ती मेडिकल फॅसिलिटीज घेतात आता आपल्या देशात हा पण एक अंधश्रद्धा म्हणून हा पण एक मोठा रिझन आहे पॉवर्टीच्या साठी किंवा जे खेडेगावात लोक आहेत किंवा एकदम आतमध्ये राहणारे लोक आहेत त्यांना हे मेडिकल किंवा ही लाईट किंवा हे फॅन म्हणजे काय माहीतच नाही ते पूर्णपणे अंधश्रद्धावर जगतात हे एक मी म्हणू शकतो गुड अभिजीत ओके हु वॉन्ट टू अपोज हिम फ्रॉम ग्रुप बी me Aditya Mahadi you want to be a chance okay Aditya Mahadi yes sir jasa Abhijit manla ki khedegaon madhe education nasta tar mi tala sangto ki aplya private shaalepeksha khedegaon madhe ata khup changla yojana lagle आणि मेन म्हणजे सांगतो की माझी आई स्वतः तिथं खेडेगावामध्ये शिक्षिका आहे त
तर आमची शाळा सोलापूर मधली एक खूप नावाजलेली शाळा आहे. पण आमच्या शाळेत अजून एक म्हणजे आमच्या किंवा कुठल्या सुद्धा मोठ्या शाळेत सोलापूरच्या डिजिटल फळा नाहीये. तर खेडेगावाच्या शाळेत डिजिटल फळा आहे. तिथं प्रत्येक शाळेमध्ये काय म्हणतो आपण प्रोजेक्टर आहे प्रत्येक शाळेमध्ये. आणि तसं तो म्हणला की एज्युकेशन नसतं. तर अजून एक पॉइंट सांगतो की तिथले म्हणजे खेडेगावामधले जे काही लहान मुलांचे पालक असतात ते फक्त त्यांना शाळेत भात खाण्यासाठी बोलवतात म्हणजे भात खाण्यासाठी पाठवतात. आणि ते पोरं शाळेत येत नाहीत, दिवसभर शेतात काम करतात कारण का त्यांना घरनं फोर्स करतात. आणि भात भात खाण म्हणजे प्रत्येक शाळेत भात दिला जातो तर तेव्हा ते फक्त भात खाण्यासाठी येतात आणि खाऊन जातात. म्हणजे त्यांना पालकांकडनंच पहिला सपोर्ट नाहीये. आणि अजून एक म्हणतो की खेडेगावामध्ये एज्युकेशन खूप चांगलं आहे. प्रत्येक आता 3D प्रिंटर्स द्वारे मुलांना शिकवलं जात आहे आता. थँक्यू सर. गुड गुड आदित्य, यू आर अपोजिंग हिम. फ्रॉम ग्रुप ए, रोशन. रोशन सैंड इज अप. रोशन. यस सर. सर जैसे अक्षय ने पहले बोला था कि जो पुअर लोग होते हैं उनको 100 दिन के लिए एम्प्लॉयमेंट मिलती है सर, लेकिन अभी जो हमारे जो कंट्री में इतना वो चल रहा है कि हर एक चीज़ की रेट बढ़ चुकी है, उसकी वजह से 100 दिन में जो उनको पैसे मिलते हैं वहीं पर ख़त्म हो जाते हैं, बाकी जो बचे हुए दिन है उसमें वो क्या कर देंगे? Akshay, you want to give the answer on his question? He asked question from you. Yes, Akshay. Sir, I as you have said that I can convey one point at one chance. So, sir, मैं तीन चार point बोलूँगा, मेरे को तीन point चाहिए. Wait a minute. Your both mics are on, means Roshan and Akshay. You are opposing towards each other. You have to oppose together. Okay? Roshan, ask question. Roshan, please wait a second. Roshan, please wait a second. I want to convey something. Please wait. Please, bro. Please. Okay, okay. Oh, thank you. Sir? Sir? Yes. Sir, as you have said that I can speak only one point. Sir, I am going to speak 3 points. Will you give me 3 points? No, only 1 point you will get if you speak 3 points. Sir, how can I do then? You are asking that answer also and give only 1 point. Chaling aninas thoda cooperate karo na sir. Nahi nahi, aap aapke paas agar knowledge hai to aap agle isme achieve kar sakte ho. Achcha, okay, chalega sir. Abhi suno mera answer. Sir, as my friend had asked me a question. That what people or what unemployed youth are doing in 265 days. So I will answer it. The answer is that government is giving them an opportunity to learn something within these 100 days. Means if someone wants to learn something, he can learn within this time period. So after ending of this period of 100 days, they are getting jobs or they are applying for in commercial shops like clothing. कपड्यांचे दुकानामध्ये जातात, इकडे तिकडे हात हात पाय हलवतात, त्यांना कामं भेटतात. अँड इन ऍग्रीकल्चर सेक्टर देअर इज 365 डेज वर्क. मीन्स फर्स्ट फॉर सोईंग द सीड्स दे आर गेटिंग 2 months. आफ्टर इन हार्वेस्टिंग सीझन दे आर गेटिंग द वर्क. सो गव्हर्नमेंट वॉन्ट्स टू जस्ट एनकरेज देम. सो फॉर एनकरेजिंग 100 डेज आर गिवन टू देम अँड आफ्टर दॅट दे आर स्टँडिंग ऑन देअर लेग्स. Government don't want to pamper them. You know, pampering means we are pampering the small baby to learn something. And after that, he starts to learn on its own. So government do not want to pamper. Government is just giving them a support or just a push. And after that, they are going on their own. So after 100 days, they are on their own. They are applying for jobs in a private sector. Private sector like in transport, in business, in farming, in agriculture sector. Or in we can say that
टर्शियरी सेक्टर. टर्शियरी सेक्टर मीन्स कपड्यांची दुकानावरती काम करतात, हॉटेलमध्ये जातात, ढाब्यावर काम करतात, असे छोटे छोटे काम ते 100 दिवसानंतर करतात. आणि काही काही अशा वस्तू काय जसे हाताने गुपलेल्या वस्तू का खाट गुपणे वगैरे वगैरे ह्या गोष्टी ते करायचे सुरू करतात. सो गव्हर्नमेंट जस्ट वॉन्ट टू स्किल देम विद इन 100 डेज अँड आफ्टर 100 डेज दे आर कंटिन्यू देअर वर्क. थँक्यू सर. रोशन. यस सर. He give you an answer. Will you want, sir, I want to ask marking for your group? No, sir. I want to ask something one. Okay. Tell first. Sir, just give us immediately because you ask question. That's why if you not give him answer, then you will get the negative mark. Sir, जैसे उसने बोला कि अभी कि लोगों को 100 दिन बाद उनको खुद को काम करना पड़ता है, लेकिन सर जैसे वो अगर हायर हायर पोस्ट मतलब कुछ बिजनेस ओपन करना चाहते हैं या फिर कहीं अलग जैसे गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब करना चाहते हैं, तो उनको हाँ नहीं मिल पाता है, क्योंकि सर जो पहले जो बड़े या फिर रिच लोग होते हैं वो अपनी पहचान बिचान लगा के वहाँ पर पहले ही जॉब ले लेते हैं, इस वजह से उनको जॉब मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है. गुड. और किसी से पूछना है कि माइनस मार्क आपको फिर से स्कोर पॉजिटिव मिला है, आपने अपोज किया, अपोज करने के बाद में आपको 1 मार्क्स मिला, साथ में अक्षय ने आपका आंसर दिया, अक्षय को 1 मार्क्स मिला, अक्षय ग्रुप को आपने उसके ऊपर फिर से रिएक्ट किया तो आपको फिर से 1 पॉजिटिव मिला है. अगर आप गलत बोलते, आप अगर अपोज नहीं करते, आपको -1 हो जाता. तो आप लोगों में से कोई अगर किसी से आंसर पूछना चाहेगा, पूछने की रिक्वेस्ट करेगा, पूछो अक्षय से, पूछो इससे, तो आप लोगों को नेगेटिव मार्क्स हो सकता है अगर उसने अगर आपके आंसर का प्रॉपर जवाब दिया तो आपके क्वेश्चन का, तो आप लोगों को उसके क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को भी उसके ऊपर रिएक्ट करना है, अदरवाइज आपको नेगेटिव मार्क्स मिल सकता है. जैसे रोशन अभी आपने रिएक्ट कर दिया इसलिए आपको बच गए, आपको +1 गुम हुआ -1 की जगह. फिर से पूछना है किसी से, किसी को रिएक्ट करने के लिए, किसी से रिएक्ट करवा रहे हो आप? रोशन. नो सर. ओके. 1 2 3 4 1 2 3 4. ओके. 5. ग्रुप ए के बाद में 1 पॉइंट एक्स्ट्रा हो गया है. क्वेश्चन करने के बाद में अक्षय ने आंसर दिया, अक्षय का भी मिला, फिर रोशन ने फिर से आंसर दिया, तो इसलिए पॉइंट इंक्रीज हो गया. अभी ग्रुप बी कोई आना जाएगा बाहर? फर्स्ट कौन किसका रेज हुआ ग्रुप बी में? आदित्य कुछ ना कुछ तो बोलना जाता है. आदित्य आई थिंक अपोज करेगा, पूछेगा कुछ. आदित्य आपको कुछ पूछना है? हाँ यस सर. हेलो सर. हाँ पूछना चाहते हो क्या? सुन लो, अगर आप पूछ रहे हो उससे तो आपको माइनस मार्किंग हो सकती है. अगर उसने आपके क्वेश्चन का आंसर अगर उसने राइट किया उसके बाद में आप उसका रिएक्ट करने में कामयाब नहीं हुए. जस्ट टू आस्क, आप रोशन ने बताया कि पॉवर्टी को हेल्प कम मिलती है, लेकिन जब पॉवर्टी लोग लोन लेते हैं गवर्नमेंट से और वो पे नहीं करते वापस, फिर तो गवर्नमेंट कभी कभी वो कर्ज माफी वैसे जो होता है वो भी कर देते है. फिर तो कभी कभी तो पॉवर्टी लोग जाके गवर्नमेंट के ऑफिस फोड़ देते हैं और बोलते हैं कि कर्ज माफी करो, तो वो भी कर लेते हैं ना सर. हेलो. हाँ रोशन से पूछना है क्या ये? आदित्य क्वेश्चन है क्या रोशन के लिए ये? क्या आपने आंसर दिया है सिर्फ? ओके आदित्य ध्यान रहे, आपको रिएक्ट करना है इसके ऊपर. आप दोनों आमने सामने हो रहे हो रोशन और आदित्य. आदित्य आपको 1 मार्क्स मिला है, आपने आंसर दिया और साथ में क्वेश्चन रेज किया है. तो सर जैसे कि अभी आदित्य ने बोला कि लोगों को कर्ज माफी करते हैं सर, लेकिन जितने पुअर लोग है सबका कर्ज माफ नहीं होता, सिर्फ आधों का होता है, उससे कम लोगों का होता होगा, सबका माफ नहीं होता, इसलिए जो आधे बचे हुए लोग होते हैं वो जाके वहाँ तोड़ फोड़ करते हैं. लेकिन सर वो कर्ज माफी करना करने से बहुत कुछ नुकसान भी होता है ना, पूरे देश का, उसका असर पूरे देश पे गिर जाता है और उससे
इंटरनेशनल हमारे लेवल इंडिया की कम हो जाती है सर. इसका पॉइंट सही है सर, लेकिन गवर्नमेंट सबका और कर्म आपने करती है. वेट अ मिनट आदित्य, आपने क्वेश्चन किया था, फिर से आपने क्वेश्चन कर रहे हो क्या? नो सर, मैं उसे काउंटर कर रहा हूं सर. ओके ओके, तो आपको अभी माइनस मार्किंग नहीं होगा, आपका प्लस वन हुआ. रोशन आप आंसर दे सकते हो सर. जैसे उसने कहा कि वो जो अपना देश नुकसान में चले जाता है सर, लेकिन फिर जो गवर्नमेंट सिर्फ थोड़े जगह करती है तो उनको किसी का भी नहीं करना चाहिए. अगर उनको कर्ज माफ करना है सबका करना चाहिए, वरना किसी का भी नहीं करना चाहिए. क्वेश्चन करना है किसी से? नो सर, मैंने आंसर दिया है उसका. ओके ओके गुड. फ्रॉम ग्रुप बी आदित्य महाडिक, आदित्य सुजीत जाधव काफी टाइम से. ओके आदित्य सुजीत जाधव, सॉरी सॉरी, यू आर फ्रॉम ग्रुप ए, ग्रुप बी, ग्रुप बी ग्रुप बी ग्रुप बी आदित्य महाडिक ने कब से आंसर दिया नहीं है. ओके आदित्य महाडिक, यस सर. नो सर, मुझे पिछले पॉइंट पे बोलना था लेकिन वो क्लियर हो गया अभी नहीं. ओके ओके ओके, हैंड रेज करो अगर क्लियर हो गया तो. हैंड डाउन करो आपका, लो करो, लो द हैंड. अक्षय सर, आई थिंक माय फ्रेंड्स हैड गिवन ईच एंड एवरी क्वेश्चंस आंसर, सो आई थिंक आई वांट टू मूव द डिबेट अहेड, सो आई एम रेजिंग अ न्यू पॉइंट. सो द माय पॉइंट इज दैट the people under poverty level are getting reservations, they are getting reservations in each and every section, and they are using it to coming out of that situations, means they are getting reservations in schools, in high schools, in universities, in political field they are also getting that, and they are also mostly in armies. We can see that the by you. Hello sir, reservation topic is repeated I sir think. I have not repeated it by, as a political way, I want to just convey that they are getting the reservation in politics. I had not taken in this way, I want to just raise a new point as an reservation in politics. Okay, you may. So they are getting reservation in politics, and they are entering in the Indian constitution also, they are holding the rope of Indian constitution, and they are giving or means wo apne sath dusron ki bhi halat sudharne ki koshish kar rahe hain aur karte aa rahe hain. So this is, I think it's a valid point and not a repeated one. Aapne previous mein bhi ek reservation se related bola tha, isliye repeat laga sir. Wo reservation maine schools ke liye kaha tha ki schools, higher secondary schools mein bachchon ke liye reservations hain, ye politics hai. Okay, so both they are different. Haan, politics or school to different one sir. Okay, so main bas itna kehna chahta hu ki in logo ko politics mein reservation diya gaya hai, aur sirf in logo ko, means ladies are also getting the reservations, and because of this they are, due to this they are improving their conditions, not only there only, they are also improving the whole community, the situation of their whole community. जो भी उनकी ये है कम्युनिटी, उनको भी वो सुधार रहे हैं अपने साथ साथ, उनके भी हालत सुधर रहे हैं. इफ एनीवन वांट टू अपोज ही कैन. ओपन चैलेंज दे रहे हो आप? नो सर. ओके ओके, नहीं मैं अगर फिर आपको ऑन ही रखता हूँ अगर ओपन चैलेंज दे रहे हो तो. ओके अक्षय, आपके टीम का स्कोर टोटल 8 हुआ है. अभी अभिजीत, आदित्य, चंद्रशेखर, रोशन, श्रेयस, वैभव, आदित्य, कृष्णा, प्रज्योत, आपके टीम से बोलिए जल्दी से, आपका 7 है इस बार का ग्रुप ए. ओके आदित्य, आपके पास में लगता है कुछ टॉपिक है. अच्छा आदित्य, सुजीत जाधव अपोज
और वो बोल रहा है कि रिजर्वेशन रहता है, तो मैं ये बोलना चाहता हूँ कि अगर उनको रिजर्वेशन है तो जैसे कॉलेज में हमको एडमिशन मिल जाता है तो फिर इलेक्शन में वीपी पॉलिटिक्स में इलेक्शन होता ही है ना, तो इलेक्शन में हमको जो खड़ा है उसको वो तो डायरेक्टली आना चाहिए ना। क्वेश्चन है ये आपका अक्षय से? हाँ ओके आदित्य बी केयरफुल, आपने आपको प्लस वन तो मिला, आपने टोटल एट हो गया आपकी टीम का स्कोर, लेकिन अक्षय ने आंसर दिया तो अक्षय को पॉइंट वन मिलेगा और आपको उसके ऊपर रिएक्ट करना है तभी आपको सेकंड पॉइंट मिलेगा, अदरवाइज आपको माइनस वन मिल जाएगा सेकंड में। अक्षय क्वेश्चन फ्रॉम हिम, गिव द आंसर। सर आई थिंक माय माय फ्रेंड इज नॉट गेटिंग माय पॉइंट। आई से रिजर्वेशन, इलेक्शन में खड़ा होना ये उनकी पावर है, इलेक्शन में जीत के ही आना ये बात अलग है सर। इलेक्शन मीन्स क्या, एक कैंडिडेट को खड़े होने की इजाजत है वो गवर्नमेंट ने दी है, उसे जीतने की इजाजत नहीं दी है। जीतने के लिए उसे खुद को मेहनत करनी पड़ेगी, वहां पे कोई पावर्टी कोई दलित या कुछ ऐसा ओपन कास्ट लो कास्ट ऐसा कोई चीज नहीं है। इलेक्शन में खड़ा होना ये पावर है, इलेक्शन में खुद जीत जाना ये पावर नहीं है। जीतना जिताना ये तो जनता के हाथ में है। इलेक्शन में खड़े होने की जगह मिली ये गवर्नमेंट ने पावर दिया दैट दे हैव राइट टू स्टैंड इन इलेक्शन और फिल द फॉर्म ऑफ इलेक्शन। अभी वो जीतेंगे ये जनता के वोट पे डिसाइड होगा ना सर। आई थिंक आई हैव आंसर दिस। वो मेरा दोस्त कहना चाहता है कि वो जीतते क्यों नहीं है या फिर वो आते क्यों नहीं है। सो खड़े होने की पावर उनके पास है, वो खड़े होते हैं, ये पावर मैं कहना चाहता था कि ये पावर उन्हें गवर्नमेंट ने दी है। वो जीतते हैं नहीं जीतते हैं वो जनता के हाथ में है, वो जिताएंगे तो जीत जाएंगे। हमें यहाँ पावर के बारे में कह रहा था मैं। हेलो सर ओके आप फिर से रिएक्ट करना चाहते हो उस पे, अदरवाइज आपको नेगेटिव पॉइंट कंसीडर होने वाला है। सर मैंने पॉइंट दिया ना सर, मेरे को पॉजिटिव होना, मैंने आंसर दिया ना सर। हाँ लेकिन उसने क्वेश्चन किया था ना आपसे। हाँ तो यही आंसर है ना सर उसका, कि वो पूछ रहा है वो जीते क्यों नहीं है, वो तो जनता के हाथ में है जीतना। आपको अभी फिर से अपोज नहीं करता। अच्छा ठीक है सर, मैं तो वापस करेगा तो मेरे को पॉइंट मिल जाएगा। आंसर को गलत ठहराना था उसको। किसने दिया था उसका आंसर क्वेश्चन, किसने रेस किया था अक्षय से आपसे, आपसे किसने रेस किया था? सर मुझे लड़के का नाम मालूम नहीं, मुझे बस सवाल सुनाई दिया। हु स्पीक दैट? आई आल्सो नॉट रिमेंबर। आदित्य जादव ओके आदित्य फिर से पूछने लगा ये सर, मैं या तो वो मेरा पॉइंट समझा नहीं है या फिर मैं उसका पॉइंट समझा नहीं हूँ, उसे एक बार कहने लगा ये, मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा। आदित्य सर वो फिर कैसे बोल रहा है वो कि है ना जाए डायरेक्टली हम गरीब लोगों की मदद कर सकते हैं जो रिजर्वेशन में पॉलिटिक्स में है। ओके सुनो एक मिनट अक्षय अक्षय मैंने कहा अक्षय ओके ओके आप आंसर अच्छा देना चाहते हैं उसमें दीजिए दीजिए दीजिए। सर वो कह रहा है कि वो मींस वो कहना क्या चाहता है सर वो समझ में नहीं आ रहा है उसे, एक बार क्लियर पूछने लगा ये, क्लियर पूछने लगा ये दोस्त, जरा अच्छे से कहना मैं सुन नहीं पा रहा हूँ सही से। अक्षय आदित्य हाँ आदित्य बोलिए। सर वो बोल रहा है कि नहीं जो रिजर्वेशन रहता है जिनको पॉलिटिक्स में तो वो गरीबों की मदद करती है, लेकिन ऐसा थोड़ी ना होता है। सर आपको अगर उसका सवाल समझ में आया हो तो आप ये एक्सप्लेन कर दीजिए। आपका क्वेश्चन प्रॉपर क्या था आदित्य? इसका सर अक्षय से आपका क्वेश्चन क्या था? आप अभी आमने सामने हो, जब तक आप उसका उसको अपोज नहीं करते थे बिल्कुल तब तक आपको पॉजिटिव पॉइंट नहीं मिलना है, आपको नेगेटिव पॉइंट हो जाएगा अगर आपने अपोज नहीं कर पाए तो आपके ग्रुप को। वो बोल रहा है कि रिजर्वेशन वालों को जो रिजर्वेशन वाले होते हैं जो रिजर्वेशन वाले होते हैं उनका क्या
वो बोल रहा था वो गरीबों की मदद करती है, गरीबों की मदद करती है। अरे नहीं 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 फिर तुम्हारा क्वेश्चन क्या था वो फिर से बताओ, नहीं तो। अरे भाई मैंने पॉइंट ये ओपन किया है कि गवर्नमेंट की पॉलिटिक्स में पावर्टी वाले लोगों को भी चांस दिया जाता है एज एन रिजर्वेशन, उन्हें एक सीट दी जाती है कि भाई आप यहाँ पे सिर्फ आप लोग ही बैठ सकते हो, यहाँ और कोई नहीं बैठ सकता। उस सीट के लिए उन लोगों में चुनाव होते हैं और वो चुनाव के लिए उन्हें खड़ा होना पड़ता है, जिसके लिए पावर लगती है जो गवर्नमेंट ने उन्हें दे रखी है। सो वो एक अपने पर्टिकुलर सीट पे वो खुद खड़े होते हैं और चुनाव करते हैं, तो खड़े होने के लिए जो पावर है वो उन्हें मिली है। मैंने बस इतना कहा कि उन्हें वो पावर गवर्नमेंट ने दी है और इस वजह से वो अपना ही नहीं तो अपने समाज का या जो भी लोग पावर्टी के नीचे हैं उनका भी विकास करते हैं, वो खुद का ही विकास नहीं करते, वो अपने साथ जो जो पावर्टी लाइन के नीचे हैं, गरीब मीन्स उनकी कम्युनिटी नहीं, जो भी पावर्टी लाइन के नीचे है उनकी मदद करते हैं एज अ रिप्रेजेंटेटिव। दे आर द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल हु आर बिलो पावर्टी लाइन। मैं ऐसा नहीं कहना चाहता हूँ वो अपनी ही कम्युनिटी को आगे बढ़ाते हैं, नहीं, वो जो पावर्टी लाइन के नीचे जो कम्युनिटीज हैं जिसे हम अदर बैकवर्ड कास्ट टीसी ट्राइबल्स लोग कहते हैं ना, तो वो उनके एज अ रिप्रेजेंटेटिव खड़े होते हैं और गवर्नमेंट को उनकी प्रॉब्लम्स बता के सॉल्व करवाते हैं।